हेलो फ्रेंड्स, माय सेल्फ डॉक्टर प्रियंक त्रिवेदी एंड अगेन आई एम कमिंग विथ वन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, रेटिनोपैथी ऑफ प्री मेच्योरिटी, विच इज़ मस्ट नो टॉपिक फॉर ऑल द रेजिडेंट्स एमडी और डीसीएच और द डीएनबी आर ऑन ऑल द फॉर ऑल द पीडियाट्रिशियन ऑल्सो एज द फॉर द कंपेंसेशन द लॉट्स ऑफ मनी आर इशूड बाय द रिलेटिव्स फॉर दिस थिंग्स. So start with the basic concepts. This is the eye lens, and suppose this is all the vitreous cavity, and behind that this is the retina. Basically, they all the when the ophthalmologist come for the eye examination, it divides the eye. When he examine the eye by the indirect ophthalmoscope, that basically they divides into zone 1, zone 2, and zone 3. What is the zone 1? Zone 1 is the twice the diameter between the optic nerve, which is the center of the optic nerve, and the macula, which is comes at the temporal side. So the distance between the optic nerve center and macula and the twice the diameter is the zone 1. The zone 2 is divided at nasally by the ora serrata and the temporally by the equator. And zone 3 nasally same ora serrata and temporally also ora serrata. Okay, this zone is must to know because the further when which treatment is needed for that the zone is must. So what does the ophthalmologist basically do is after examining the eye in the zones, zone 1, zone 2 and zone 3, he shows at the which stage the ROP is present. ROP is basically retinopathy of prematurity, when the premature newborns premature newborns are present in the ICU setup less than 1.6 kg or maybe 1.6 to 1.8 kg with the turbulence course in the neonatal intensive care unit with the anemia requiring blood transfusion or the requiring any mechanical form of ventilation therapy or the high oxygen requirement when there is present, the retina doesn't grow normally, which there should be present when the child is on the mother's womb. So the development is abnormal. So there will be the when the there is a development of the normal retina and there is the abnormal proliferation starts. So there will be demarcation line started. It is considered as a stage one. Stage 1 of ROP. Basically, ophthalmologists divide a whole into the 5 stage. Let us understand this is the stage 1. What is stage 2? When the line becomes ridge. Ridge matlab kya hai? Ke wo agar ya to width mein increase hogi ya to uska indentation jyada hoga. To matlab wo clear cut dikhegi. To it is more severe na. So then the line becomes ridge. It is stage 2. Stage 3 mein kya hoga? Wo demarcation itna jyada hoga ke wo proliferation chalu ho jayega from the abnormal vascular retina, which is not good for the child. So वो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा proliferation होगा, तो it is considered as stage 3. It is fibrovascular proliferation, abnormal development of the retina vasculature, and for that also associated with fibrovascular proliferation. So all that what will it do? It will try to the pull the retina. Retina के basically तो 10 layer होते हैं, आप MBBS में पढ़े होंगे, न्यूरोसेंसरी रेटिना एंड अदर्स, रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम, एक्सटर्नल प्लेक्सिफॉर्म, एक्सटर्नल न्यूक्लियर, इंटरनल प्लेक्सिफॉर्म, इंटरनल न्यूक्लियर, गैंग्लियन एंड नर्व फाइबर लेयर. सो तो उसको पुल करने की कोशिश करेगा तो वो डिटैच हो जाएगा फ्रॉम द न्यूरोसेंसरी रेटिना में से. तो स्टेज 4 होगा पार्शियल रेटिना डिटैचमेंट, एंड स्टेज 5 में वो पूरे का पूरा डिटैच हो जाएगा. दिस इज़ अ वेरी डेंजरस कंडीशन. अगर रेटिना पूरा डिटैच हो गया तो फिर हम कुछ नहीं कर पाएंगे. तो वो कंप्लीट रेटिनल डिटैचमेंट, हमने बच्चे को बचा लिया लेस देन 1.5 केजी को, लेकिन अभी क्या, वो बच्चा पूरी ज़िंदगी अंधा रहेगा, तो ऐसा नहीं चाहिए ना. तो इसीलिए रिलेटिव बहुत, अगर आईसीयू में आपके बच्चा आपके आईसीयू में है, तो अगर प्राइवेट में है तो इवन 1 करोड़ तक का वो फाइल करता है केस. सो दिस ऑल आर मस्ट टू नो टॉपिक. सो आफ्टर आपके पास आया ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, इनडायरेक्ट ऑप्थेल्मोस्कोप से एग्जामिन किया,
उसने देखा जोन वन, अभी बेसिकली वो ट्रीटमेंट देना है कि नहीं देना है वो कैसे डिसाइड करेगा? अगर जोन वन में है, हमने देखा जोन वन कौन सा है, इन द सेंट्रल वाला, ट्वाइस द डायमीटर बिटवीन द ऑप्टिक नर्व सेंटर एंड मैक्यूला, उसका डबल डायमीटर इज जोन वन, वो सेंट्रल में है, तो समझ में आता है कि वो सेंटर में है तो वो ज़्यादा प्रिसाइज है। सो जोन वन में क्या होगा, एनी स्टेज ऑफ आरओपी विथ प्लस डिजीज, प्लस डिजीज क्या होता है, प्लस डिजीज में होता है या तो डायलेटेड आर्टरी होती है या तो टॉर्चियस वेन होता है। उसने देखा एकदम सेंटर में जोन वन में या तो डायलेटेड आर्टरी है या टॉर्चियस वेन है, तो फिर एनी स्टेज होगा वो प्री थ्रेशोल्ड कंसिडर होगा, इसको ऑल्सो टाइप वन आरओपी भी माना जाता है। सो जोन वन में सेंटर में है तो एनी स्टेज आरओपी विथ प्लस डिजीज, या तो क्या होगा स्टेज थ्री तक पहुंच गया है, स्टेज थ्री मतलब हमने देखा क्या होगा, फाइब्रोवास्कुलर प्रोलिफरेशन, तो वो प्लस नहीं होगा तो भी चलेगा, या तो फाइब्रोवास्कुलर प्रोलिफरेशन है या तो लाइन या रीज है स्टेज वन और टू, या मतलब क्या लाइन या रीज है, डिमार्केशन लाइन बनी हुई है लेकिन वो किसके साथ है, प्लस के साथ है, बराबर। तो स्टेज वन और टू है विथ प्लस है, या तो स्टेज थ्री है तो वो दोनों प्री थ्रेशोल्ड माना जाएगा, या तो जोन टू है, जोन टू थोड़ा दूर है तो वो हम समझ सकते हैं कि वो थोड़ा लेस रिस्की है बिकॉज वो ट्वाइस द डायमीटर तो वो जोन वन ने ही कवर कर लिया है, ऑप्टिक नर्व सेंटर से मैक्यूला, लेकिन वो भी मतलब है तो आई में ही ना। तो जोन टू में क्या होगा, स्टेज टू एंड थ्री विथ प्लस डिजीज, बराबर। वो ऐसा नहीं है कि एनी स्टेज विथ प्लस डिजीज, या तो रीज बनी हुई होनी चाहिए मतलब वो प्रॉपरली दिख जाएगी, रीज मतलब क्या है, ज़्यादा है लाइन से ज़्यादा, वो विथ उसके ज़्यादा होती है और एलिवेटेड होता है, और स्टेज थ्री वो यानी फाइब्रोवास्कुलर प्रोलिफरेशन है उसके साथ प्लस है, प्लस मतलब हमने समझा क्या है, डायलेटेड आर्टरी या टॉर्चियस वेन है, तो स्टेज और टू एंड थ्री विथ प्लस डिजीज इज ऑल्सो नोन एज जोन टू में ये प्री थ्रेशोल्ड है। अभी इससे कम का है यानी कि जोन वन, मैंने बोला जोन वन स्टेज थ्री, या तो जोन वन एनी स्टेज विथ प्लस डिजीज, लेकिन स्टेज वन और टू हुआ तो वो क्या होगा, वो प्री थ्रेशोल्ड में कंसिडर नहीं होगा, तो उसको फिर हम 15 डेज पे एग्जामिन करेंगे अप टू 40 वीक तक, के फिर अभी तो नहीं है लेकिन फिर तो डेवलप हो सकता है ना, जब तक वो कंप्लीट मैच्योरेशन ऑफ वास्कुलर रेटिना नहीं हो सकता तब तक रिस्की है, वो कभी भी अबनॉर्मल प्रोलिफरेशन स्टार्ट हो सकता है। तो ये प्री थ्रेशोल्ड ऑल्सो नोन एज टाइप वन आरओपी, उसमें हम क्या देंगे, ट्रीटमेंट देंगे। ट्रीटमेंट में क्या कर सकते हैं, अगर अबनॉर्मल वास्कुलरेचर बनना है तो या तो हम क्रायो ट्रीटमेंट दे सकते हैं या लेजर दे सकते हैं, या तो एक नई अभी अभी ड्रग डेवलप हुई है एंटी वीजीएफ एजेंट, वो बेसिकली क्या करता था, लेजर ट्रीटमेंट में जो अबनॉर्मल वास्कुलरेचर एरिया है उसको नम कर देता था, लेजर से बंद कर देता था, वो डायोड लेजर यूज़ होता था लेकिन उसके बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन भी होते थे। तो अभी क्या है, एंटी वीजीएफ, वीजीएफ मतलब वास्कुलर एंडोथेलियल ग्रोथ फैक्टर, वो बेवासी जुमाक करके ड्रग है लुसेंसिस, वो हम इंजेक्ट करते हैं विट्रियस केविटी में, रेटिना में, तो वो क्या करता है, प्रोलिफरेशन, अबनॉर्मल वास्कुलरेचर प्रोलिफरेशन को कम कर देता है, तो वो जो नॉर्मल ल्यूबन का जो डेवलपमेंट है उसी के साथ प्रोलिफरेशन स्टार्ट होता है अप टू 40 वीक तक। तो हमने देखा ये, इट इज़ मस्ट टू नो। तो अभी अभी मैंने एक मतलब जूनियर ने मैसेज लिखा है कि लाइन है उसमें ट्रीटमेंट दे दिया है, तो इट इज़ रॉन्ग, लाइन में कभी ट्रीटमेंट नहीं होता, या तो वो उसने ध्यान नहीं दिया है, लाइन यानी स्टेज वन तो उसमें क्या होगा, विथ प्लस होगा, डायलेटेड आर्टरी या टॉर्चियस वेन होगा। सो ईच एंड एवरी टॉपिक, ईच एंड एवरी यू मस्ट टू नो फॉर द रेटिनोपैथी ऑफ प्रीमैच्योरिटी, आप और एक बार पढ़ लेना, क्योंकि ये एमबीबीएस में भी वो पीजी प्रिप में क्वेश्चन आता है, एमडी डीएम डीसीएच में तो ये क्वेश्चन होता ही होता है, और आप पीडियाट्रिशियन हो तो भी आपको बहुत काम लगेगा। मैंने हो सके उतना बेसिकली शॉर्ट में और स्विफ्ट में समझाना के प्रयास किया है, अगर फिर भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। थैंक यू।